हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको बाजू में कफ लगाना बताऊंगी, जो बहुत ही इजी तरीके से आप लगाएंगे। इसके लिए देखिए, ये मेरी बाजू कटी हुई है। मुझे इसमें 3 इंच का कफ लगाना है। तो इसके लिए मेरा ये कपड़ा है। इस कपड़े को मैं इस तरह से, जितना ये कपड़ा है इतना ही मैं इसको कट करूँगी। ये देखिए, मैं बाजू से नाप लूँगी इस तरह से करके, और मुझे ये जितना चाहिए मैं उतना ही कट कर दूँगी इस तरह से। ठीक है फ्रेंड, थोड़ा सा फालतू होता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये मैं इसको इस तरह से कट कर दूँगी। कट करने के बाद मुझे इसकी कफ जो लगता है फ्रेंड्स, कम से कम वो 3 इंच का तैयार होना चाहिए। उससे ये होगा, वो अच्छा भी लगेगा। ज़्यादा छोटा और ज़्यादा बड़ा भी ना रखें। ये इस तरह से मेरा कपड़ा है। मेरे कपड़े की चौड़ाई है इस तरह से, देखिए ये मैंने रखा है 6 इंच। ठीक है, इसको मैं इस तरह से ऐसे खोलूँगी और इस तरह से डबल, देखिए 6 इंच का डबल ये 3 इंच हो गया है। और इसको इस तरह से ऐसे फोल्ड कर दूँगी। इस कफ को मैं यहाँ पे कट लगाऊंगी इस तरह से। कट लगा के मैं इसको इस तरह से करके सिल दूंगी। ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स, ये मैंने सिल दिया है। इसको मैं इस तरह से सीधा करूंगी। ये मैंने सीधा किया है। सीधा करने के बाद देखिए, ये जो कफ है आप इसको 2-3 तरीके से बना सकते हैं। जब मैंने सीधा कर दिया है, अब इसमें मैं ये देखिए, इसको इस तरह से करके ऐसे यहाँ से पकड़ूंगी और ऐसे इस पे सिलाई लगा दूँगी। ठीक है फ्रेंड्स, ये यहाँ पे मैं इसमें सिलाई लगा दूँगी। सिलाई लगाने के बाद इसको मैं इस तरह से फोल्ड करूँगी और फिर यहाँ पर इसके ऊपर भी सिलाई लगा दूँगी। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए, ये इस तरह से मैंने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद आप इस कफ को 2 तरीके से कर सकते हैं। एक तो आप इसको इस तरह से ही रहने दें, ये बहुत ही सुंदर लगेगा। इस तरह से ही आपका इस तरह से कट आएगा। दूसरा, आप इसको इस तरह से इनको फोल्ड कीजिए और यहाँ पर बटन लगा दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, आप इसमें सलवार का कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें सूट का कपड़ा यूज़ किया है। ठीक है फ्रेंड्स, देखा आपने कितनी जल्दी कप बना लिया है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।